जाएंगे इसे तोड़ेंगे। एक ही बार जो कुछ करने सो एक ही बार कर दे, बार बार मत करो। एक काम करो मंत्री, बोलो एक काम करो मंत्री, बोलो। आप पीछे से हमें पकड़ के खींचना और हम इसे तोड़ेंगे। डबल ताकत लगेगी तो टूट ही जाएगा। चलो ठीक है महाराज, जो कुछ है वो एक ही दांव देख लो बस। हाँ एक बार में थोड़ा मदद कर देना मंत्री। हाँ ठीक है, मदद हम तुम्हारी पूरी करेंगे, हो सके तुम्हें खच्चू करते हैं हम। ऐ मंत्री महाराज भैया कुछ लोग उठाओ जे तो बने गए महाराज, इन्हें उठाओ सामने वाली तलैया फेंक आओ। महाराज अब लगा तुम्हारा बस है ना, खड़े हो जाओ। अरे मंत्री मेरे तो गेटुआ टूट गए। अब ये मर गए, इन्हें उठाओ और सामने वाली तलैया में फेंक आओ। भैया 4 दिन खड़े हो जाइए, इन्हें उठा ले इन्हें लवेरिया मारेगी महाराज को। कमरा